बिल्कुल फ्री दूंगा। मैं आप एक स्मार्ट वॉच जो बोट की है। सबसे पहले आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, क्योंकि ये आपको एक व्यूज लकी व्यूज को मैं बिल्कुल फ्री दूंगा। चलिए मैं आज को खोल के आपके सामने अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं इस पन्नी में देखता हूँ, ये मैंने अमेजोन से मंगाई है। देखिए अमेजोन लिखा हुआ है इसके सामने। सबसे पहले मैं इसको खोलता हूँ, ओपन करता हूँ आपके सामने। ये देखिए बस फ्रेंड्स, तो मैं ये दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये बोट की है। बोट की एक एक स्मार्ट वॉच है। ये पैकिंग देख सकते हैं, मैं पैकिंग अलग रखता हूँ। सबसे पहले मैं इसको खोलता हूँ। अरे टेपिंग से करी हुई है पूरी तगड़े से। मैं इसको खोलता हूँ। ये कहाँ से खुलता है? ये शायद ऐसे खुलता है। खुल गया, ये खुल गया। वाओ, इसके अंदर एक ब्यूटीफुल सी स्मार्ट वॉच है, देख सकते हैं। इसको पहले मैं साइड में रखता हूँ, साइड में रख देता हूँ। फिर मैं इसको बॉक्स को खोलने की कोशिश करता हूँ। ये बॉक्स निकला है, खाली है। ये एक चार्जिंग केबल है, देख सकते हैं। और इसमें एक बॉक्स और निकला है। इस बॉक्स में देखते हैं क्या क्या निकलेगा। इसमें कार्ड्स हैं खूब सारे, ये कार्ड्स हैं, देख सकते हैं आप। पूरा लेखा चोखा इसका पूरा, फेंको कोई काम का नहीं है। ये सब फेंको कोई काम का नहीं है। ये सब फेंको कोई काम का नहीं है। ये बिल है, ये 4,500 की गैस है। लास्ट रख लेना सब लोग, लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है। 4,500 रुपये की है। ये बोर्ड की तरफ से एक दे रखा है टोपापंती। ये बॉक्स बंद हो गया, इसको भी साइड में रखते हैं। फिर मैं इस वॉच को उठाता हूँ, इस वॉच को मैं खोलता हूँ, इसको मैं ऑन करता हूँ। ये देखिए वॉच कितनी ब्यूटीफुल सी वॉच है। सबसे पहले भाई मेरे लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मेरा नया चैनल है। मुझे 1,000 सब्सक्राइबर और 4,000 घंटे की वॉच टाइम बहुत ज़रूरत है। इसलिए मेरे चैनल को लाइक करें और पूरा वीडियो देखें। और एक अच्छा कमेंट में आप ये लिख दीजिएगा कि मुझे यह वॉच चाहिए। इसके लिए कोई अच्छी कमेंट लिखिएगा जिसके साथ, और आपको मैं यह 15 से 20 दिन में, आज तारीख कितनी है? आज 28, आज है, आज 30 तारीख, सॉरी यार 30 तारीख है। तो अब मैं आपको ये 15 तारीख को इसका गिव वे का अनाउंसमेंट करूंगा, ठीक है। 15 तारीख को मैं इसको बता दूंगा ये किसको मिलेगी। आपके 15 तारीख को मैं बताऊंगा, 17 तारीख के पास ये आपके पास घर पे पहुंच जाएगी। तो मैं इसको आपके सामने ऑन करता हूँ। ये अब ऑन हो रही है, तब तक आप देख सकते हैं ऑन हो रही है।